तक आ रही है बच्चों। ओह माय गॉड, यहाँ से देख, यहाँ पे आ रही है, मेरे लग रही है। वाइट ही दिखाई दे रही है। और से भी आ रही है यार। कहाँ है वाइट? मेरे को ऑरेंज ही ऑरेंज दिखाई दे रहा है। तो पीछे हो जाओ, रेड भी दिख रहा है मेरे को तो। वाइट का टेम्परेचर ज्यादा होता है, ऑरेंज का सबसे कम, रेड का उसके बाद ज्यादा। पकड़ ली रे बड़ी वाली ने, बीच वाली ने, मोटी वाली ने जो आज तो डाली है ना। आज वाली तो पकड़ लिया, और बीच में जो है वो बफेलो ना पकड़ा अभी। बफेलो पकड़ाएगी तो कल तक चलेगी। आप सांड है वो तो। आ गए उसमें।